હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુક ટેકનો ચેનલ માં આપનો સ્વાગત છે આજે આપણે શીખવાના છીએ ધોરણ સાત વિષય હિન્દી પાઠ એક ચિત્ર કે સંગ સંગ જે ચિત્ર છે પાઠ એક ના સ્વાધ્યન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજીને લખી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે તો ચાલો શીખીએ પાઠ એક ચિત્ર કે સંગ સંગ ના પ્રશ્નોના જવાબની સમજ સૌપ્રથમ પ્રશ્ન નંબર એક ચિત્ર કા અવલોકન પરથી મેળવી શકશો આપણી એપ્લિકેશન સ્માર્ટ સાથી પ્લે સ્ટોરમાં આવી ગઈ છે જેની અંદર તમે બધા વિભાગ જોઈ શકો છો તેની અંદર વિવિધ ધોરણ છે ધોરણ ઉપર ક્લિક કરતા વિવિધ વિષય ખુલશે વિષય ઉપર ક્લિક કરતા તેની અંદર આવતા પાઠ ખુલશે તેની અંદરથી તમે પાઠ્યપુસ્તક પણ ડાઉનલોડ કરી શકો છો તેની અંદર આપેલા પાઠમાં ક્લિક કરતા આપેલું ચિત્ર છે એ જોવાનું તેનું અવલોકન કરવાનું છે તેના આધારે નીચે આપેલા પ્રશ્નોના જવાબ લખવાના છે સવાલ નંબર એક ગુબ્બારે વાલે કે હાથ મે જવાબ થશે સાત बे साइकिल वाले के हाथ में क्या है जवाब थे पंप सवाल नंबर तर रिक्शा में कितने यात्री बैठे हैं? जवाब थे एक यात्री बैठा है चार कुंजड़ीन सब्जी बेचने कहा नहीं जा सकती जवाब थे अस्पताल नहीं जा सकती पांच रबर से बनी चीज कौन सी नहीं है अहला शब्द मे रबर थी, थी बनेली चीज नहीं तो किताब त्यार प्रश्न नंबर बे प्रश्न एक के चित्र का अवलोकन करके प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक चित्र में कौन कौन से यातायात के साधन दिखाई दे रहे हैं? जवाब लखी सका चित्र में साइकिल मोटर कार, ऑटो रिक्शा बाइक आदि यातायात के साधन दिखाई दे रहे हैं। सवाल नंबर बे मोची क्या काम करता है जवाब लखी सका चित्र में मोची ग्राहक आने की राह देख रहा है यदि ग्राहक आए तो उसके चप्पल सी देता है बूट पॉलिश कर देता है प्रश्न नंबर 3 शब्दों को हिंदी में लिखिए फुग्गा तो गुब्बारा साइकिल तो साइकिल पोपट तो तोता सागबाजी वाली तो कुंजड़ीन थांबलो तो खम्बा कुत्रो तो कुत्ता आ रीते તમે લખી શકો त्यार ત્યારબાદ प्रश्न नंबर चार साइकिल वाला साइकिल में हवा क्यों भर रहा है जवाब लिखिए શકાય साइकिल के टायर से हवा निकल गई होगी या पंचर हुआ होगा इसीलिए साइकिल वाला साइकिल में हवा भर रहा होगा सवाल नंबर पांच ईंधन के बिना चलने वाले यातायात के साधनों के नाम लिखिए के पेट्रोल के डीजल वगैरह चालवा वाला यातायात ना साधनों ना नाम तो बेल गाड़ी, तांगा, टांगा गाड़ी आदि यातायात के साधन ईंधन के बिना भी चलाए जा सकते है प्रश्न नंबर त्रन चित्र का अवलोकन करके प्रश्नों के उत्तर दीजिए અહીંયા તમે બીજું ચિત્ર જોઈ શકો છો તે ચિત્ર જોવાનું છે તેનું અવલોકન કરવાનું છે અને તેના આધારે નીચે આપેલા પ્રશ્નોના જવાબ લખવાના છે સવાલ નંબર એક ટાયર કે અલાવા ફટને વાલી ચીજો કે નામ લખીએ તો ટાયર કે અલાવા ગુબ્બારા ફૂટબોલ બાસ્કેટબોલ તકિયા આદિ ટાયર કે અલાવા ફટને વાલી ચીજે હે બે ટાયર ફટને કા પ્રભાવ કિન કિન પર નહીં પડા तो टायर फटने का प्रभाव रिक्शा कार और मकानों पर नहीं पड़ा क्योंकि वे सब टायर फटने की जगह से दूर है सब्जियों के अलावा बिकने वाली चीजें गुब्बारा चप्पल और दुकान में रखी चीजें है चार टायर फटने के बाद साइकिल वाले का क्या हुआ होगा टायर फटने के बाद धमाका होने की वजह से साइकिल वाला आदमी गिर पड़ता है

लोग दुकान पर सामान खरीद रहे हैं, बाजार में कुछ बच्चे खेल रहे हैं, चित्र में कुछ पेड़ और घर दिखाई दे रहे हैं, बाजार में एक महिला टोकरी में सामान ले जा रही है एक आदमी अपनी दुकान पर बैठा है एक बच्चा अपनी माँ के साथ चल रहा है बाजार में कई लोग घूम रहे हैं, चित्र एक व्यस्त और जीवंत बाजार का दृश्य दिखाता है आ रीते ते लखी सको तम में लिखेला वाक्य सिवाय अन्य वाक्य पण लखी सको प्रश्न नंबर पांच प्रश्न क्रमांक चार में दिए गए चित्र पर से प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक यहां चित्र कहाँ का है यह चित्र किसी गांव के बाजार या सब्जी मंडी का है सवाल नंबर चित्र में कौन कौन सी क्रियाएं हो रही है चित्र में कई सारी क्रियाएं हो रही है खरीदने की बेचने की चलने की खेलने की बातें करने की आदि सवाल नंबर त्रन सामान लाने के लिए आप साथ में क्या ले जाते हैं मैं जब भी कोई सामान लेने के लिए जाता हूँ तो अपने साथ कपड़े की थैली लेकर जाता हूँ सवाल नंबर चार आपके घर में सब्जी लाने के लिए कौन कौन जाते हैं मेरे घर में सब्जी लाने के लिए ज्यादातर मेरी माँ जाती है कभी कभी दादी भी सब्जी लेकर आती है सवाल नंबर पांच आपको अगर इन दुकानों में से कुछ खरीदना हो तो क्या खरीदोगे मुझे अगर इन दुकानों में से कुछ खरीदना हो तो मैं कुछ सब्जियां और ताजे फल खरीदूंगा ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર છ ચિત્રકા અવલોકન કર કે આઠ દસ વાક્ય અમે વર્ણન કીજીએ અહીંયા એક અકસ્માતનું ચિત્ર તમે જોઈ શકો છો તેના આધારે નીચે વર્ણન લખવાનું છે યહ ચિત્ર એક સડકકા દેખાઈ દેતા હૈ चित्र में एक ऑटो रिक्शा एक व्यक्ति के साथ टकरा गया है अकस्मात के कारण एक व्यक्ति के पैर में से खून निकल निकला हुआ है शायद उस आदमी की टांग टूट गई है यह अकस्मात देखकर एक आदमी उसकी मदद के लिए दौड़कर आ रहा है एक यात्री ऑटो रिक्शा में बैठा हुआ है सड़क के किनारे बैठे हुए कुछ लोग अकस्मात के बारे में बात कर रहे है आते तुम लखी सको छो प्रश्न नंबर सात प्रश्न क्रमांक छे में दिए गए चित्र का अवलोकन करके प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक चित्र में क्या हुआ है तो चित्र में एक आदमी का पैर ऑटो रिक्शा के नीचे आ गया है और उसके पैर से खून बह रहा है सवाल नंबर इस घटना के बाद क्या हुआ होगा इस घटना के बाद आसपास खड़े लोगों ने घायल आदमी को अस्पताल पहुंचाया होगा त्रन एक हेल्पलाइन नंबर का उपयोग कैसे होता है यदि किसी व्यक्ति का अकस्मात होता है तो एम्बुलेंस को बुलाने के लिए मोबाइल फोन से 108 नंबर पर कॉल करना होगा चार अस्पताल में कैसे इलाज होता है अस्पताल में दर्दी की बीमारी या तकलीफ जानने के बाद आवश्यकता अनुसार उसका इलाज किया जाता है पाँच घटना के स्थल पर तात्कालिक इलाज कैसे कर सकते हैं घटना के स्थल पर तात्कालिक इलाज करने के लिए हमारे पास प्राथमिक सारवार की कुछ चीजें होनी चाहिए जिससे हम इलाज कर सकते हैं प्रश्न नंबर आठ निम्नलिखित परिच्छेद को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए अहो फकर प्रश्नों जवाब लिखवां एक विद्यार्थी जीवन में कौन से गुण प्राप्त होते हैं तो विद्यार्थी जीवन में हमें ईमानदारी धैर्य दृढ़ता और अन्य मानवीय गुण प्राप्त होते हैं बे हमारे जीवन के अनुशासन क्यों होना चाहिए अनुशासन हमें जीवन के पथ पर आगे बढ़ने में मदद करता है और जीवन की नींव को मजबूत बनाता है जिससे जीवन की इमारत भी मजबूत होती है त्राण विद्यार्थी जीवन का उद्देश्य क्या है विद्यार्थी जीवन का उद्देश्य हमें अनुशासन और अध्ययन करना सिखाता है और यह हमें जीवन के पथ पर आगे बढ़ने तथा मानवीय गुणों को प्राप्त करने में मदद करता है चार आपको जीवन में किसका मार्गदर्शन मिला है कैसे मुझे अपने जीवन में अपने माता पिता और शिक्षकों से मार्गदर्शन मिला है माता-पिता ने अच्छे रास्ते पर चलकर और शिक्षक ने अच्छे आचरण करके ये बातें सिखाई है प्रश्न नंबर पांच परिच्छेद को उचित शीर्षक दीजिए तो लिखी सका विद्यार्थी जीवन का महत्व सार्थक विद्यार्थी जीवन नंबर नौ सही शब्द के सामने

प्रश्न नंबर दस शुद्ध रूप में लिखिए खंभा पर तोता बैठा है खम्भा पर तोता बैठा है तो से खंभे पर तोता बैठा है एम लखी का टायर फट गए, तो लखी की टायर फट गई त्रन छोटा बच्चे को मत मारो तो छोटे बच्चे को मत मारो मैं और मेरी सहेली बाजार जा रहे हैं तो मैं और मेरी सहेली बाजार जा रहे हैं तुम कहाँ जा रहे हैं

એજ્યુકટેક ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેકનો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો